गाइस आज हम खेलने वाले हैं ट्रक वाला गेम, ठीक है। तो ये जो ट्रक में जो सामान है इस समय इसको हमें कहीं ले जाना है, ठीक है। तो ओ भाई टक्कर खा गया। तो चलो इसको जगह पे, इसके सही जगह पे हम लोग पहुंचा देते हैं गाइस, ठीक है, ताकि हम लोग का काम जल्द से जल्द हो पाए और Please हमें stop जल्द for से जल्द checking. पैसा मिल पाए। ओ भाई साहब, चलो गाइस अभी थोड़ा दरवाज़ा खोल रहा है। साले लोग खा पी कर आते नहीं लग रहे। अरे भाई साहब, लगता है पुलिस ने पकड़ लिया मेरे को। Thank you हाँ for your चलो खोल time. दिया। Truck is okay. चलो लेट्स को, काम हो चुका है हम लोग का। यहाँ से खींच सकते हैं ये बात। तो लेट्स गो। ओ भाई चलो ठीक है। तो गाइस हम लोग का जो मिशन लगभग कंप्लीट होने वाला है। ओ तेरी भाई साहब, क्या बात है। तो गाइस जीत चुके हैं, तो इसी बात पे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Please stop for checking. तो दोस्तों अभी हम लोग का जो ट्रक है उसका सामान को चेकिंग हो रहा है, ठीक है। तो देखते हैं कितना टाइम वेट करना पड़ता है, उसके बाद हम लोग यहाँ से निकलेंगे गाइस। मेरे ख्याल से मेरे Thank you for your time. गाड़ी में Truck कोई is इलीगल okay. सामान नहीं है, देख सकते हो, इसलिए खोल दिया दरवाज़ा गेट को।